लगातार बारिश के चलते मकान गिरने की लगातार खबरें आ रही हैं। तो वहीं इस वक्त मैं जिला अस्पताल में मौजूद हूं बुलंदशहर में। ये बच्चे आप देख सकते हैं कि जिस तरह बच्चे घायल हो चुके हैं, मकान गिरने के कारण ये बच्चे घायल हुए और काफ़ी गंभीर हालत में इन्हें यहाँ भर्ती कराया गया है। तो वहीं इनकी माँ भी गंभीर हालत में इस वक्त यहाँ भर्ती है। बड़ी बात एक ये है कि जिला अस्पताल के अंदर हड्डी के डॉक्टर ना होने के चलते अभी भी इनका ट्रीटमेंट जिस तरह से होना चाहिए था वो ट्रीटमेंट अभी नहीं हो पाया है। ये फ्रैक्चर कई जगह इनकी बॉडी के अंदर भी आ चुका है, मगर अभी तक सिर्फ ये पट्टी जो फॉर्मेलिटी पूरी कर दी गई है और ना कोई किसी तरह का एक्सरा या किसी तरह का कोई जिस तरह से प्लास्टर वगैरह होना चाहिए था वो अभी नहीं हो पाया है। यहाँ परिवारजन भी मौजूद हैं, उनसे भी बातचीत करेंगे। क्या नाम है आपका? मेरा नाम है जी मोहम्मद शमीम। क्या हुआ था बताइए। ये हुआ था ये बारिश में रात 4 बजे पौन 4 बजे के आसपास दीवार गिरी। मैं बैठा हुआ था तो एकदम बच्चों को संभालने में नहीं आ पाए। बालक मेरे महल्ले वाले आए, जब उन्होंने बच्चों को निकाला, जब वहाँ से एम्बुलेंस के लिए फ़ोन करा, 10 बार फ़ोन करा था एम्बुलेंस को। आप जब यहाँ अस्पताल के अंदर पहुँचे हैं, डॉक्टर ने आके क्या क्या ट्रीटमेंट किया है? बस खाली पट्टी की है जी, बस। चोट कितनी है आपकी पत्नी के? वो पाँव में चोट आई हुई है और तुम्हारा मुंह पे तुम्हारे टाँके वाँके आए हुए हैं, मुंह पे भी, और जबान कट गई है, नाक की ये बिल्कुल बेकार अंदर से है। कोई डैमेज किस तरीके का ऐसा कुछ बोल पा रही है? नहीं बोल पा रही है? नहीं बोल तो नहीं पा रही हैं, जब डॉक्टर देखेंगे जब तो अंदर का मालूम पता पड़ा। डॉक्टर ने कुछ बताया नहीं ऐसा कुछ? नहीं ऐसा कुछ नहीं बताया अभी। चलिए, बच्चे भी यहाँ पर मौजूद। बेटा क्या हुआ था जब दीवार गिरी? आप जाग रहे थे, सो रहे थे? क्या हुआ था? सो रहे थे। आप सो रहे थे जब तो बारिश हो रही थी? बारिश हो रही थी। बारिश होने के बाद में तो ये दब गए थे, कैसे किस तरह इनको निकाला गया वो थोड़ा बताइए। ये जैसे दीवार गिरी थी तो महल्ले पड़ोस वाले, गांव वाले, बस्ती वाले आए, जब जाके इन्हें बड़ी मुश्किल में निकाला। निकाल के जब इन्हें क्या नाम है एम्बुलेंस बुला के जब अस्पताल के लिए वहाँ औरंगाबाद अस्पताल को ले गए, उन्होंने रेफर यहाँ को किया। यहाँ पर आने के बाद कई गाँव से इस तरह की खबरें आ रही हैं कि मकान जो है वो भर कर गिर रहे हैं। मानसून की वहीं अगर माने तो 3 दिन का अलर्ट किया गया है कि 3 दिन तक लगातार बारिश इसी तरह से चलती रहेगी। मगर बारिश के चलते जिस तरह कच्चे मकान गिर रहे हैं और कई बच्चे इस तरह से घायल स्थिति में हैं और अस्पताल के अंदर अगर इन्हें ट्रीटमेंट वक्त पर नहीं दिया गया तो कहीं ना कहीं ये स्वास्थ्य विभाग की लापरवाही भी हम कहेंगे। पहले से ऐसे इंतज़ामात होने चाहिए कि अगर इस तरह से कोई हादसा हो जाता है, कोई परेशानी होती है तो यहाँ पर डॉक्टर भी मौजूद होने चाहिए। मगर हड्डी का कोई डॉक्टर इस वक्त आज यहाँ मौजूद नहीं है। सहयोगी मोहित के साथ सहीर खान, खबर तहकीकात, बुलंदशहर। लक्ष्मी मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल 24 घंटे इमरजेंसी की सुविधा, कंप्लीट हेल्थ चेकअप की सुविधा, डायलिसिस, अल्ट्रासाउंड एवं दूरबीन द्वारा सभी प्रकार के छोटे बड़े ऑपरेशन, गुर्दा रोग, हृदय रोग का विशेषज्ञ डॉक्टर्स द्वारा इलाज किया जाता है। हमारा पता है गंगानगर, बुलंदशहर।